ଇ ରେଙ୍ଗା ଟାୟାରରେ ଯଦି ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ଗାଡ଼ି ଚଲାଉଥିବି ବୋଲେ କେବେ ମୁଇଁ ରେଙ୍ଗା ହେଇଯିବି କେନ୍ ଦେଖିଛେ। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଇଁ ବାହାରି ଯାଇଛେଁ ୟାର ବାଇକ୍ରେ ଟାୟାରଟା ଲଗାବି ପ୍ଲସ୍ ସସ୍ପେନ୍ସନ୍ର କାମ ଅଛି यार। देखिए सस्पेंशन पे ऑयल फॉल लीक ही वाला ना। तो यो गाइस वेलकम बैक टू द चैनल। आओ स्टार्ट करते हैं भाई बिना किसी बकचोदी के। तो स्टार्ट करूँ आरु केनता मो संग बहुत ए असुविधा मैंने घटना मैंने घटी जाइए। तो से जिनटा मैं कम के कही जाऊे चलो गाड़ी ने में काण है यार तुमको मैं कहूचे। तो मुझे तो बोले भारी करू देख लीजिए बाइकटा पूरा पूरा खराब माने कादो किचड़ कर पूरा हालत ब्यूटीफुल नहीं दिसबान है। तो मुई काण भावली कि गाड़ी मुई ठीक करवा के जाऊे माने भल नहीं लगे गोटे मेकानिक से काଣା कि जबड़ा साफ करथिबा कि एबे कादो धूलबाल रही जेथिबा सेटा के साफ करी तो से मुई गाड़ी धुईबा के आनली तो धुईली भी तापरे गाइस मोर गाड़ी स्टार्ट हैला नहीं पेलनु भी पेलनु लास्ट के हार मानी गली लास्ट के हम दिलु ता गैरेज के भी फोन कली तो पाखापाखि अच्छे बैटरी गोटे आनिक आस बोल कले से मैंने नहीं सेकेंड गियर लगा हो और ठेल टे सत्का करवा आगु सेल्फ टे मारली स्टार्ट होगा पलि आसे। तो बैटरी गोटे भी चेंज करवा पड़वा फ्रंट टायर और सस्पेंशन। तो मुझे बुझी नहीं पार्बा मोर बैटरी प्रॉब्लम कि क्या प्रॉब्लम बोली कारण काण कि केते बेले मुझे क्लोज करदेवी बोले पावर ड्रॉप होगा एंता लगुला 2-3 दिन है बाकी आज ही ठीक लगुच किसी नहीं लगवा तो थोड़ा करसी ना से जिनटा नहीं जेनता कि पेट्रोल जेनता हेसी ना हेन्ता ही जाऊला। तो शोरूम गले का जना पड़वा। तो बर्तमान मुझे बाहरी थी 9 बजे ठीक टाइम बाहरी थी भाई क्या करवा 12 बासी ना 11:19 गला देखू काण होचे भाई एबे शोरूम रे मुई के जाने आई डोंट नो सॉरी आई डोंट थिंक मोके स्लॉट मिलवा कि नहीं बोली करी 3 बजे 4 बजे आते भी तो वेट नहीं करी हुए। तो देखू काण होचे जे देखते हैं भाई लोग और कहाँ करा जीवा खेलवाटा बहुत लाज लगसे भाई टुकेल मने होती बे गाड़ी गोटे धरी थो हेलमेट लगे दी तुम पेलू थी वो गाड़ी के ऐसा जख्म दिया है जो ना फिर भरेगा एंता फिर फील आसला। तो यो देखो भाई गोटे भल दिशे के मोर 160 बोधे सेटा 160 नहीं यार 200 रहा बाइक गोटे आनमा भाई केप के आनमा केन देखी। तो पहुँची तो सारलू एक्सट्रीम मोड भल दिशे लगा बागा पड़वा भाई। तो इवन को पचरा माटी के नंबर केते अच्छे जे केते काଣା हैला जे भाई तबे जना पड़वा ई केतेटा पर अच्छे गाड़ी आज्ञा गाड़ी माने केतेटा अच्छे पूरा जाके जीती के एबे ही परवा के नहीं बाने के केते बजाड़े आसले हेबा जल्दी टी करी इटा मन भी सर्विसिंग हेबा के हाँ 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 या तो लाइन लगी ना के होए ठीक है वीडियो में दे ऑफ कर दो जी लोल। तो यो बर्तमान मिलला जनता की यार ये टाइप रही एटा जनता की एटा आमर फोक सील ऑयल सील एटा। तो यहाँ पड़ल 2टा के 344 गोटे 177 और 167 गोटे जनता कि पुना नुआ स्टॉक रेट भी अलग। तो बर्तमान जो मोटो एडवेंचर के जिमार पचरा उचरा करमा आई पार्बा बोले तो इन बर्तमान फोक ऑयल सील मने धरिकर पलि जावा पड़वा ऑयल के तेटा क्या कर ब्रांड भाई हेन्ता कर मुई थोड़े अलग ब्रांड लगे थी हेबान बोल तो मजा तो नहीं लगी भल लगवा बाकी से जिनटा नहीं लगे जेनता कि गोटे ब्रांड नुआटा जेनता भल लगवा कथा सेटा कि नहीं जो मेडिकल स्टोर तार आगे तो ते लगे जे मोटो एडवेंचर यहाँ आज अपोजे कि जा मार दे अरे बाबू। हाँ तो क्या ही करे
मुझे जेन दिन भलसे काना लगा मैं बोलबी ए भी बोले से दिन ऑफ थी सिबो आज ही काना लगी ऑफ कर दी छोन ये लोग डेटा वहाँ गए वो डेटा हाँ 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 माँ क्या नाडे क्या नहीं जोईटा काका मने गाइस आओ मुझसे मन के हेन्ता है बोली कर डाकसी ऑब्वियसली जैसे तो मैं वीडियो बनाऊचे बोली करी भी मोर मने नहीं पड़ला आओ टिके मातृभाषा भारी गला वो कहाँ करा जीवा तो माइंड नहीं करबे देखो तो से मने किसी माइंड नहीं करी अचेत के नहीं ना क्या देखो गाइस काना हो पचरा उचरा करमा तापर तुमको भेट भाई साहब तुम्हें यार देखी पारू थी वो लाइन के लगी इटा पीयूसी सेंटर ने जेनता कि पोल्यूशन सर्टिफिकेट करा जेटा जेनता अच्छे इटा आमर कॉलेज छक पाके भीड़ ता देखी पारू थी वो केते दिन चलबा इटा चेकिंग तापर किए पचारे सेंता ही जेबा इटा सबु वर्ष एंता करा जैसी ऑरेंज प्रत्येक वर्ष तो इटा होचे भाई मने फोर कॉइलटा जेनता कि इटा दुईटा जेन हम सस्पेंशन अच्छे सेने पूरा मेजरमेंट कर 50% डालबा पड़बा इटा तो एबे वर्तमान गोटे गैरेज देखबा पड़बा वर्तमान गोटे गैरेज रो मैं आसीथिली आउ सेनो नेबी बोली भाबली बट ई वीडियो रो माइक के प्रॉब्लम सेला मैं वॉइस ओवरटा कर दउचे तो ई जिनिसटा ना मैं एबे गोटे अगा काणानो गैरेज रे एबे डालबी तापर से काना कहबा कि काना करबो बोले मुई कहसी ऑयल चेंज करबा छै फोक ऑयल बोले से बास इंजन ऑयल टा ड्रेन कर दी सार से ना से बुझलो तो तापर से इंजन ऑयल का आरो थोड़े डाल से भाई बहुत गल गला है से ना टाइम लगबा बोल तो समझे नहीं खाली बोल देली काना करबो सस्पेंशन दिए ऑयल चेंज करवा होते टीवीएस रे गाउछ नंबर हां टीवीएस रे ओरिजिनल वाला टीवीएस धरी जे जी हट दियो हट दियो जान ले कमान हो चेंज कर होय नहीं सर्विसिंग আছে না এটা পরে করবি ওটা খরচ এদি ফোর কয়েল কেন থিবা এটা মুই আনি করে ইচ্ছে বইলি কিনি হয় হয় মুই भी चली फॉल से चली नहीं कोई जे मुई साफ साफ होए मुई काना लगी हेलमेट ने थिली जे हेबा गए बोला काम ने अच्छे ने बोले जे नहीं कहो ना तो सेटा तो मिस्टेक ही जे थी से गाइस यार तो मैं देखी पार सिंपली तो चेंज करसो आउ थरे ना तो मुश्किल ना तो जाहला हला तापर वर्तमान ता आम सस्पेंशन ठीक करवा के लगी पड़सन तो देखी पड़थो वर्तमान केनता गरी सस्पेंशन रो मरामती रिपेयरिंग होचे यार फॉरगल केनता डालू छे चलो तुमके देखो छे सेटा ওরা ভিতরে লাগছে কিনা
देखो यार असला जाना पहले रियान भाई आपा जी काम खत्म होने से रियान भाई फिरोज भाई जाएंगे हाँ हफ्ता भर तुम चले जाना ठीक है हफ्ता आपको तुम घर में छोड़ना गाड़ी लेके तुम चले जाना फिर घर आना घर से आने के मैं खाना खा के चले जाना मैं विजयपुर जा रहा हूँ तो बर्तमान देखी पार्थ भैया गाड़ी पूरा फिटिंग है सरला आ बगला पर का जना पड़वा जनता की साइकिल एंता लगुला पूरा आदरा खाच खाई जोते लाइबे तो एंता नहीं है हुए आओ वर्तमान में अच्छे यार इस जगह रे जेनता कि हिंद प्लाजा पाके अच्छे टी गैरेज रे तो इना यार सेकेंड हैंड गाड़ी मिली जावा तुमको इना देखी पारथिबो जेनता कि एच डिलक्स रो काफी अच्छे ग्लैमर्स अच्छे होंडा रो अच्छे आउ यार एफजेडएस अच्छे तो चले तुम आसी पारबो और इन लगे एक्स्ट्रा गोटे वीडियो बना बोल भाभी टे तो बर्तमान यार देखी पड़ो भैया बाइकटा तो मोटा रेडी हो गला तो अबे चला लेगा जना पड़वा केनता अच्छे केनता नहीं बाइक टे करी देखूँ केन खाल ना टे फुके देखूँ तापर का जना पड़वा भाई बर्तमान टायर भी लगे दमा तो बर्तमान ये देखी पड़ो भाई टायरटा हूँ ना पास यूज सब लगे नट गुलाम ऑटो डील्स हिंद प्लाजा बागे तो भाई लोग यार काफ़ी फ्रेंडली थे भाई काफ़ी फ्रेंडली थे तो फर्स्ट टाइम टी मके अलग लगला टी बाकी सबके सब खतरनाक लोग मैंने अच्छन भाई मैंने जब काम करुचन ओनर भी जेन मैंने अच्छन एक नंबर लोग अच्छन भल लगला तो ना बर्तमान टायर लगामा तो बर्तमान भावुचे ओपोलोर लगा भी जेनता कि आमर डुअल पर्पस टायरटा सेटा लगे जिमा तो केते पड़ुचे काना सेटा तो आज जा खर्चा हो ना भाई तापर देखा जा भगवान भरोसे है उधर बार भी महंगा मा बर्तमान पेट्रोल भी कम अच्छे मोर बाइक रे केनता के डायरेक्ट खत्म नहीं जो खाली कथा सेटा है भाई ऑरेंज लाइट आम जा पारमु आ देखिए तो बॉयलर नौचन यार यो मारेगा साला झाटू पचका माटा स्कीट ही गला टिके परा कहाँ राग नहीं लगवा हो ईयरफोन कुछ ही दीचे तो अपने आप को साना समझ रहा है स्कूटी लेके पापा का जल पड़ा खुद तो मरेगा मुझे भी मारेगा ये बात तो सही ना है भैया टायर হয় আসিলি ও সেদিন মুই আরন ভাই ফোটে ধরি করি हाँ तो बर्तमान देखी पारुथो यार बाइकटा रेडी सरला मोर तो एबे टिके ठीक अच्छे सब ठीक अच्छे ना यार यहाँ गोटे बर्तमान चेंज कर देवा पड़वा के गोटे पैसा पतर हेले एबे ने राइट फाइट अच्छे खर्चा नहीं करे काम चलू था इंडिकेटर से साइड बैक साइड दुईटा बदले देवी भाभी मोटर एडवेंचर नहीं करवा तो चलेगा यार कारण क्या कि ना रेती नहीं होती ताप लगे होती जे चलवा कारण कि किसी आम गाँ गली गोटे असुविधा है भरा टिकार गाड़ी चलावा लोग कादो हो गला बेले असुविधा हो जासी तो भाई लोग जिन जगह स्टार्ट कर से जगह का वीडियो के खत्म करूँ यार तो चैनल यार नुआ अच्छे बोले लाइक कमेंट और शेयर करो भाई एबे पूरा जबरदस्त ब्लॉग्स आसबा लगातार आसबा कंटिन्यूसली आसबा ओके तो बर्तमान गाड़ी एबे टिके एंता देखा जाऊे यार और के नोटा लगला इटा सस्पेंशन भी बनाली आउ टिके काम थिला सेटा नहीं करि पार का कर सेटा सर्विस सेंटर नहीं पारबा सेटा बहुत भीड़ थिला सेति लागि सेना नहीं करी तो चलबा भाई आउ मिलमा ओटे ऑसम ब्लॉग रे तो सेति लागि ऑसम ब्लॉग साइन आउट आउ जन लाल सब्सक्राइब ठोकी कर जाओ ओके।